उजुड़ा चाष जमी देखि चाषी जीवन जाइथिबा नै आसिछि संगीन अभियोग। अदिनिया वर्षा संसार उजाड़ी देइथिबा कहिसंते परिवार लोके। एभली दुखद घटना घटिछि केन्द्रापड़ा जिला डेराबिस ब्लॉक संथपड़ा ग्राम रे। मृतक जनक हेले संथपड़ा ग्रामर चाषी भावग्राही मल्लिक। भावग्राही मल्लिक 7 एकर जमी रे धान चाष करिथिले। 4 एकर से भाग चाष करिथिबा बेले निजर 3 एकर जमी रे धान चाष करिथिले। अदिनिया लघुचाप जनित वर्षा कमिबा बेले बुधवार सकाळे भावग्राही चाष जमी देखिबाकू जाइथिले। कटा जाइथिबा प्राय 3 एकर धान पानी रे बुड़ीकी रहिथिला, जाहाको देखिबा परे बाकशून्य होई जाइथिले भावग्राही। से घर को फेरी स्त्री सहित एने आलोचना करथिले। एहा परे घर बाहर को चली जाइथिले। बाहरे थिबा बेले हठात मुंड एवं छाती रे जंत्रणा अनुभव करिबारु परिवार लोके तांको मेडिकल रे भर्ती करथिले, किंतु डाक्टर तांको मृत्यु घोषणा करबा सहित एहा हृदघात जनित मृत्यु बोली कहिसंते। जार खबर पाइबा परे परिवार लोके संपूर्ण भांगी पड़िसंते। भावग्राहींकर 3टी पुआ और गोटिए झियो अछंते। फसल क्षति देखि भावग्राही जीवन जाइथिबा परिवार लोके अभियोग करिसंते। केन्द्रापड़ार मलय कुमार साहू रिपोर्ट, खबर ओडिशा।